एक बार वीडियो पूरा देखें। पनिया चालू कर रहे। अरे मर्दा कैसे चालू हुई लाइटिया कट गए? कैसे कहाँ गए? अरे नीचे बात क्या करे तुम उठी तब पनिया कैसे आई? अब क्या करे का पानी छोड़े का मसाला में बोला बनाओ। अरे यार भग भग का भगवा का पनिया भाई दिन बोले तो एका लेके आओ थे। तब कमला बताओ ना। कमो बताओ कमो एका बोला बनाओ। कहाँ गए? अरे यार ऊपरा कैसे चला गए यार? यार नहीं कहे अब कैसे नीचवा? रुक जा खासा दे रुक जा। हाँ पहुँच कहाँ गए? आई गए बहू। अरे काम करते टाइम ना पास कर अंदर जा बहू कुछ कर। चलो जा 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 हाँ आएगे चलो। कहाँ गए हो? अरे क्या कर रहे यार? इतना उम्र हो गया तो छोड़ कस के पेशाब लाग है तो घर कर बो यार। अरे यार बौरा कहाँ गए हो? अरे हे यार हो। अरे रुक जा छोड़ो यार। यार हो लड़का भा एकदम से भग यार नहीं बौरान हो। खसिया परेशान करे चलो काम करा जा कुछ चलो। बौरा आएगा हो। आओ जल्दी कहाँ करा थे यार? मैंने मसाला बना अरे मुँह घुसे देवे आज तो ही तो बला हो यार। तो हम बला यार मुँह घुसे रहे खत्ती। कहाँ गए? यही कहाँ करे थे? अरे यही आए इतना खाता थे आज पता नहीं कहाँ। अरे तो क्या है आज इतना खाता थे भाई? आज सुबह तो ये नहीं खाता है तो जब खसिया आवत है। ज्यादा आवत है। अरे हे उतार बौरा आएगा बाबू। माठारी साहब नहीं का माठारी। अरे तो काहे ना खाता थे आज बाबू? हम जाए घर दवाई खाए मेरे बहुत खांसी आवत है। अरे तो कमा क्या कराई? हम नहीं जाए थे आज हमें छुट्टी दे दो। अरे ना जब हे कमा करा लो कहाँ गए चाचा? लागत चला गए बाबू।